नमस्कार, क्विक इंडिया चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके स्नैपचैट पे साउंड प्रॉब्लम है, आपके स्नैपचैट से साउंड नहीं आ रहा है, किसी से बात कर रहे हैं या आप यहाँ पे गाना या कोई भी सॉन्ग सुन रहे हैं तो वहाँ पर आपका साउंड नहीं आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। तो चलिए प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको स्नैपचैट सर्च करना है। सर्च करने के बाद अगर आपके फ़ोन में स्नैपचैट का अपडेट आया हो तो सिंपल यहाँ से आपको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद यहाँ से आपको कट कर देना है। इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। तो चलिए सेटिंग्स को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपके फ़ोन में एक ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ऐप लिस्ट पे जाना है। जाने के बाद इसमें आपको स्नैपचैट ढूंढ लेना है। ढूंढने के बाद आपको स्नैपचैट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्टोरेज यूजेज पे जाना है और यहाँ से आपको एक बार क्लियर चेस करना है और उसके बाद यहाँ से आपको एक बार क्लियर डाटा करना है। लेकिन अगर आप क्लियर डाटा करते हैं तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको अपने स्नैपचैट का पासवर्ड याद रखना है, क्योंकि यहाँ से आप जैसे ही क्लियर डाटा कीजिएगा तो यहाँ से आपके स्नैपचैट का अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा, तो फिर से आपको लॉगिन करना पड़ेगा। तो यहाँ से अगर आप क्लियर डाटा करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो आप नहीं भी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम करना चाहते हैं तो यहाँ से हम क्लियर डाटा करते हैं और यहाँ पर ओके कर देते हैं। इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में यहाँ पर परमिशंस का ऑप्शन दिया गया है। अब आपको यहाँ पे जाना है। जाने के बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पर जितना भी परमिशन दिख रहा है आपको सिंपल परमिशन को यहाँ से आपको अलाउ कर देना है। तो इस तरह से आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। परमिशन अलाउ करने के बाद सभी परमिशन को अलाउ करने के बाद यहाँ से आपको कट करना है। उसके बाद आपको अपने फ़ोन में स्नैपचैट को ओपन करना है। तो चलिए स्नैपचैट को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ से आपको अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेना है और लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में वॉल्यूम बटन को दबाना है और यहाँ से आपको चेक कर लेना है कि आपका वॉल्यूम बटन में जो भी है यहाँ पर आपका जो साउंड है वह सही से यहाँ पर सेट है कि नहीं। कभी कभी होता है क्या कि यहाँ से साउंड कम हो रहा है जिसके कारण आवाज़ नहीं आता है, तो आपको यहाँ से साउंड को बढ़ा लेना है। उसके बाद आपको रिंगटोन साउंड को बढ़ा लेना है और यहाँ पर नोटिफिकेशन साउंड दिख रहा है इसको भी आपको बढ़ा लेना है। इन तीनों साउंड को आपको चेक कर लेना है। उसके बाद जो आपके स्नैपचैट पे साउंड नहीं आ रहा था, किसी से बात कर रहे थे या गाना सुन रहे थे या वीडियो कॉल पर बात कर रहे थे, जो साउंड प्रॉब्लम था वो 100% ठीक हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने स्नैपचैट में साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।